कीजिए कैमरे की ओर, जोर से चिल्लाओ। अपना नाम बताना सर। सर ठीक है। हेलो चंदू, ठीक है। मेरा नाम शौर्य है और इस रिवर का नाम यात्री है। ओके की जगह भाई सबसे ज़्यादा यहाँ पे पलटा पिछली बार जो अभी आ रहा है ना रैपिड। हाँ, एक दिन में 7-7 वोट पलट रहा है। एक दिन में 7 वोट पलट गया। फिर उस टाइम में ज़्यादा पानी होता है ना, 7-7 में जाना होता है। अभी तो पानी कम है, इसका डबल हो जाएगा अभी 2 महीने बाद, ज़्यादा फ्लो होगा। हाँ सारा बर्फ देखो पीछे। हाँ सारा कुछ नहीं रहेगा फिर। चला एक बार।